चलिए अगली करंट इवेंट पर हमारी नज़र होगी अमीना गुरी फ़कीम के ऊपर में, और ये मॉरिशस की राष्ट्रपति हैं। और अब आपको इसलिए ज़रूरी चीज़ ये बता रहे हैं कि इनके ऊपर एक आरोप लगा था कि इन्होंने क्रेडिट कार्ड से नाजायज़ शॉपिंग किया था, इलीगल रूप से इनकम से ज़्यादा शॉपिंग किया था। मॉरिशस अफ्रीकन कंट्री में आता है, और मॉरिशस इसलिए चर्चा में होता है कि अक्सर मॉरिशस में या तो मिस इंडिया या मिस फेमिना इंडिया, मिस वर्ल्ड में से किसी न किसी की शूटिंग होती रहती है। ये आइलैंड कंट्री है, और मॉरिशस के राष्ट्रपति को पहली महिला राष्ट्रपति है ये फ़कीम। तो इनको इस्तीफ़ा देना, देखिए क्रेडिट कार्ड से शॉपिंग और इस्तीफ़ा देना है। भारत में अगर आप देखें तो ऐसे मामले में क्या कोई मंत्री के बारे कोई बोलता भी है कि इस्तीफ़ा देना है? तो इसलिए ये थोड़ा ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। और ये भी समझना है, जैसे चीन में भी आप देख लें तो किसी के ऊपर आरोप सिद्ध हो जाता है भ्रष्टाचार का तो फांसी मिल जाता है। तो क्या भारत में ब्यूरोक्रेसी और लीडरशिप दोनों से भ्रष्टाचार रोकने का ये एक तरीका हो सकता है? क्या ऐसे कानून लाए जा सकते हैं मॉरिशस के तर्ज पर, जहां पर एक छोटी सी चीज के लिए राष्ट्रपति को इस्तीफा देने की नौबत आ गई, उन्हें जवाब देना पड़ रहा है? तो ये इसलिए हमने इस करेंट इवेंट को आपके लिए टॉपिक चुना है, और उम्मीद करते हैं कि हम जो बता रहे हैं वो करेंट इवेंट एग्जाम्स में आपके जरूर आएंगे। नमस्कार।